إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون تمام قسم کی تعریفات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جو کل کائنات کا خالق و مالک رازق و داتا ہے انگن درود و سلام نبی کائنات سید الرسل خاتم النبیین احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے محترم حضرات رمضان المبارک کی آمد آمد ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم کو خیر و عافیت کے ساتھ ایمان کی سلامتی کے ساتھ صحت کی سلامتی کے ساتھ ہم کو رمضان المبارک کے مہینے کے اندر داخل فرمائے بلا شبہ یہ ماہ رمضان یہ ماہ غفران یہ انسان کے لیے بہت بڑی سعادت ہے کہ وہ ایمان کی حالت میں رمضان میں روزے رکھے اور رات کا قیام کرے اور اپنے زندگی بھر کے گناہوں کو معاف کروائے رمضان المبارک کی جہاں پر فرضیت کا بیان اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے تو اس فرضیت کے فوری بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مقصد بیان فرمایا ہے لعلکم تتقون تاکہ تم متقی بن جاؤ تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ گویا کہ تقوی یہ رمضان المبارک کی آمد کا مقصد ہے اگر ہم رمضان المبارک کی آمد سے قبل ہم اپنے دلوں کے اندر تقوی کو پیدا کر لیں اپنے دلوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اور خشیت الہی پیدا ہو جائے تو پھر جب انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرے گا تو اللہ کی بندگی کا رنگ اس کے دل کے اوپر چڑھ جائے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغا اللہ تبارک و تعالیٰ کے رنگ سے بڑھ کر اس کائنات میں اور کوئی اچھا رنگ نہیں ہے انسان کے بدن پر انسان کے ظاہر پر انسان کے باطن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا رنگ چڑھ جائے وہ انسان کامیاب اور کامران ہو گیا اب دنیا ظاہر کی طرف دیکھتی ہے
अल्लाह तबारक व तआला की तवज्जो इंसान के बातिन की तरफ होती है, इंसान के दिल की तरफ होती है। इंसान दुनिया को दिखलाने के लिए खूबसूरत घर बनाता है, दुनिया को दिखलाने के लिए अच्छे लिबास का इंतखाब करता है, दुनिया को दिखावे के लिए अच्छे जूते पहनता है, दुनिया को दिखलाने के लिए अपनी शादी ब्याह की महफिलों को खूबसूरत बनाता है। क्यों? वो इंसान जानता है कि मेरे अजीज, मेरे रिश्तेदार, मेरे जानने वाले, मेरे कबीले खानदान बरादरी वाले, मेरे दोस्त अहबाब, ये सारे के सारे मेरे माल को देखेंगे, मेरी इस खूबसूरती को देखेंगे, मेरे बदन की तरफ मुतवज्जा होंगे। ये मेरे सारे के सारे दोस्त अहबाब, उनको जाहिर दिखलाने के लिए इंसान ये सारी की सारी तगोदो करता है। इंसान दुनिया वालों को दिखलाता है कि देखो मेरे पास माल कितना है, देखो मेरी शक्ल सूरत कैसी है, देखो मेरा लिबास कैसा है। क्यों? तुम्हारे जानने वाले तुम्हारे जाहिर को देख सकते हैं, तुम्हारे बातिन के अंदर क्या है ये दुनिया में कोई नहीं जानता। अगर ये कोई जात जानती है तो वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है, जो तुम्हारे बातिन को देख रही है कि तुम्हारे बातिन के अंदर क्या है। तुम लोगों को दिखलावे के लिए जितना मर्जी माल जमा कर लो, जैसे मर्जी खूबसूरत महल बना लो, जो मर्जी करते चले जाओ, लेकिन वो अल्लाह जानता है कि तेरे पास ये जो माल है, ये माल कहाँ से आया है, तूने इस माल को कैसे कमाया है, तूने इस माल में कितने लोगों के हुकूक को गसब किया है, ये वो अल्लाह जानता है कि तेरा ये क्या मामला है। अल्लाह तबारक व तआला को तुम्हारे इस मामले का इल्म है। अल्लाह तबारक व तआला बखूबी जानते हैं कि तेरे इस माल का सही हकदार कौन था और तूने कैसे उसके माल पे कब्जा कर लिया। अल्लाह तबारक व तआला जानते हैं, अल्लाह को इस बात का इलम है, अल्लाह के कब्जे कुदरत में ये सारी की सारी बातें मौजूद है। इसीलिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात इरशाद फरमाई है, इन्नल्लाहा ला यंजुरु इला सुवारिकुम वला अजसादिकुम वला अमवालिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम औ कमा कहा अलैहि सल्लतु वस्सलाम। अल्लाह तबारक व तआला वो तुम्हारे मालों की तरफ नहीं देखते, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे चेहरों की तरफ नहीं देखते, अल्लाह तुम्हारे जाहिर को नहीं देखते कि तेरे जाहिर पे लिबास कैसा है, तूने जाहरी वदा कदा क्या इख्तियार कर रखी है। अल्लाह की नजर तेरे जाहिर पे नहीं है, अल्लाह की नजर है तो है इंसान तेरे बातिन पे है कि तेरे दिल के अंदर क्या कैफियत है, तेरे दिल की हालत क्या है। अल्लाह तो तुम्हारे दिल की हालत को देख रहा है। अगर तू कुर्बानी करता है लोगों को, तेरे कुर्बानी के जानवरों का गोश्त पहुंच जाता है लोगों को, ये सारे का सारा सदका खैरात की शक्ल में तुम तकसीम कर देते हो, लोगों को गोश पहुंचता है, लेकिन अल्लाह तबरक व तआला तुम्हारी नीयत को देख रहा है कि तेरी नीयत के अंदर क्या है। लोगों को दिखलावे के लिए कुर्बानी कर रहा है या अल्लाह को राजी करने के लिए कर रहा है। ला यंजुरु इला सुवारिकुम, अल्लाह तुम्हारी शक्लों को नहीं देखता। वो अल्लाह अलीमुम बिज़ाति सुदूर है, वो अल्लाह आलिमुल गैब वश्शहादा है, वो तेरे बातिन को देख रहा है, तेरे बातिन के अंदर क्या है, कुर्बानी करते वक्त तेरी नीयत क्या है, रोजा रखते वक्त तेरी नीयत क्या है, सदका खैरात करते वक्त तेरी नीयत क्या है, नमाज पढ़ते वक्त तेरी नीयत क्या है, हज करते वक्त तेरी नीयत क्या है, तू लोगों के साथ बर्ताव करता है, क्या तेरा मकसद ये है कि लोग तुझे सखी कहें, लोग तुझे दीनदार कहें, लोग तुझे बहादुर कहें, तू बड़ा मुजाहिद था, बड़े बड़े जिहाद करता था। अल्लाह ये नहीं देखते, अल्लाह तुम्हारे दिल को देख रहा है, तेरे दिल की कैफियत क्या है। अगर तू अल्लाह को राजी करने के लिए एक खजूर भी सदका करता है, अल्लाह उसको भी ओहद पहाड़ से बढ़कर तेरे नामा अमाल में जमा कर देता है। कल ये ओहद पहाड़ की शक्ल में अल्लाह तुझको अजर व सवाब अता फरमाएगा, लेकिन अगर तू लोगों को दिखलावे के लिए करता है तो फिर याद रख ले ऐ इंसान, तू लाखों करोड़ों क्या ओहद पहाड़ सोने का बन जाए, वो सारे का सारा अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दे, मकसद तेरा ये हो लोग तुझको सखी कहे, तेरी नीयत के अंदर फतूर चला जाए, लोगों की बातों से, लोगों की जुबानों से तू ये कहलवाने में कामयाब हो जाएगा। ये बड़ा ही सखी इंसान है, लेकिन अल्लाह को तेरे बातिन का इलम है, अल्लाह को तेरे दिल का पता है,
अल्लाह तेरे दिल को देख रहा है, तेरे दिल में अल्लाह का खौफ नहीं है, तेरा यह सदका खैरात अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला की नज़र भाइयों हमारे दिलों पे जाती है। इंसान के दिल के अंदर क्या क्या ख्वाहिशात जन्म लेती हैं, इंसान के क्या क्या मंसूबे हैं, इंसान किस मकसद के लिए दुनिया में जिंदगी बसर कर रहा, ये सारे का सारा अल्लाह जानते हैं। शाह अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह वो ये बात इरशाद फरमाते हैं कि जो तेरे दिल में है, जो तेरे दिल में है, अगर उसको एक थाल में निकाल कर बाहर रख लिया जाए, तुम्हारे दिल की ख्वाहिशात को एक थाल के अंदर रख कर फिर उसको बाजार के अंदर उसका चक्कर लगाया जाए और लोगों को बतलाया जाए ये वो फलां शख्स है जिसके दिल की ख्वाहिशात ये हैं, ते उसके दिल के अरमान ये हैं, उसके दिल के अंदर ये कुछ भरा हुआ है, और फिर तुझे कोई मलाल ना हो, तुझे कोई गम ना हो, तेरे दिल को ये बात गमगीन न करे कि मेरे दिल की बातों लोगों के सामने आ जाए। अगर तेरी ये कैफियत है तो मुत्तकी है। अब जरा ईमानदारी से शाह अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की इस तारीफ को सामने रखकर हम गौर करें, क्या हमारे दिलों के अंदर अल्लाह का खौफ है? हमारी ख्वाहिशात क्या है? हम चाहते क्या है? हमारी आरजुएं क्या है? क्या ये दुनिया की जिंदगी यही हमारी आरजू है, या फिर आखिरत उसकी तरफ हम सोचते हैं, आखिरत के लिए हम तगोदो करते हैं? क्या हमारा मामला ऐसा है? हम में से हर इंसान की रेबान के अंदर जाकर इस बात को देखें, क्या वाकईतन हमारे दिल की ये कैफियत है? हमारे मंसूबे ऐसे हैं कि हम कल अल्लाह के दरबार में जाएं तो हम सुरखरू हो जाएं, अल्लाह के दरबार में पहुंचें तो अल्लाह तबारक व तआला हमारी बख्शिश फरमाकर हमको जन्नत में दाखिल कर दे? क्या हमारी ख्वाहिशात ऐसी हैं? या हमने दुनिया को सब कुछ समझ लिया? आज हम देखते हैं कि दुनिया में तकवा का मियार गिरता चला जा रहा है, दुनिया में तकवा का मियार गिरता चला जा रहा है। वो तकवा का मियार जो सहाबा इकराम का था, आज वो तकवा का मियार आज के दौर के लोगों का नजर नहीं आता। सहाबा कराम का क्या अंदाज था, किस अंदाज में वो अल्लाह की बंदगी किया करते थे, उनके नवाफल, उनकी तहज्जुद, उनके सदका खैरात का आलम क्या था, उनका जिहाद क्या था, ये सारे के सारे मामलात सहाबा कराम के जरा गौर करें तो इंसान को इस बात का अंदाजा हो कि सहाबा कराम के दिलों के अंदर अल्लाह तबारक व तआला का खौफ कैसा था, उनकी खशियत कैसी थी, उनके हलाल हराम की तमीज कैसे थी, वो कैसे किस अंदाज में इस दुनिया के अंदर अपनी जिंदगी को बसर करते थे। आज उनका तकवा का मियार वो एक तरफ, आज हमारा तकवा का मियार एक तरफ। हलाल हराम की तमीज ये तो गई, तहज्जुद ये भी गई, नफलो नवाफल का अहतमाम ये भी गया। आज के दौर में हम ये समझते हैं अगर कोई इंसान वो पांच वक्त का नमाजी है, पांच वक्त का नमाजी है, आज हमारी सोच ये है कि बड़ा मुत्तकी है, ये बड़ा ही दीनदार है, इसके दिल के अंदर अल्लाह का बड़ा खौफ है। आज हमारे दिलों के अंदर यही बातें चाहिए। किसी को पांच वक्त का नमाजी देखकर हम मुत्तकी समय बैठते हैं, लेकिन हम नहीं जानते वो अल्लाह जानता है उसके दिल की कैफियत क्या है। उसकी नमाज उसको फहाशी बेहयाई के कामों से रोक रही है, वो अल्लाह के खौफ से थर थर कांपता है, और अल्लाह के मामले में वो इंसान क्या अल्लाह के बंदों का ख्याल भी रखता है? ये सारे के सारे मामला वो अल्लाह देखता है। सहाबा कराम वो किस अंदाज में अपने आप को इस्लाम के दामन के साथ अपने आप को लपेटे रखते थे, इस्लाम के साथ अपने आप को मजबूत जमाए रखते थे। आज हमारे अंदर तकवा का मियार उतना ही गिरता चला जा रहा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है कि इस्लाम की कड़ियां आहिस्ता आहिस्ता गिरती चले जाएंगे, आहिस्ता आहिस्ता गिरती चले जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब एक कड़ी गिरेगी तो लोग उससे नीचे वाली कड़ी को थाम लेंगे, जब वो गिरेगी फिर उससे नीचे वाली को थाम लेंगे। इंसान इसी तरह एक एक कड़ी गिरती जाएगी और जो सबसे नीचे होगी उसको थामते चले जाएंगे, यहाँ तक कि आखिरी कड़ी बाकी रह जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पहली कड़ी इस्लाम की वो इस खिलाफ फैसले है, कुरान और हदीस के खिलाफ फैसले हैं, और ये कब का
ये कई सौ सालों से यह मामला गुजर चुका। कितने ही हमारे फैसले ऐसे हैं जो हमने कुरान और हदीस के खिलाफ किए, कितने ही मामला ऐसे हैं कि जिनको आज हम गुनाह गुनाह ही नहीं समझते। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सबसे आखिरी कड़ी जो बाकी रहेगी वो नमाज है, कि जिसको आज हम में से बहुत ही कम लोगों ने थाम रखा है और यही आज हमारे तकवा की मेयार बन चुका है कि जो इंसान पांच वक्त की नमाज पढ़ता है वही इंसान मुत्तकी है, वही इंसान जो है वो परहेजगार समझा जाता है। आज हमारे तकवा की पहचान रहेगी। जबकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक मुत्तकी आदमी वो अल्लाह तबारक व तआला से हर वक्त खौफ रखने वाला, हलाल हराम के अंदर अल्लाह का खौफ रखता है। वो इंसान अपने जैसे जाहिर को संवारता है ऐसे बातिन को भी संवारता है। पहले वो बातिन को देखता है फिर अपने जाहिर को देखता है। किसी चीज को हासिल करने के लिए पहले उसकी शरी हैसियत को मालूम करता है फिर उसके बाद वो इंसान अपने लिए उस चीज को हासिल करता है। क्या इस रिजक का हासिल करना क्या ये मेरे लिए हलाल भी है या नहीं, क्या ये मामला इसको हासिल करना मेरे लिए हलाल है या नहीं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल देकर बात को समझाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है अद्दुनिया सिजलुल मुमिन व जन्नतुल काफिर। ए लोगों ये दुनिया जो है ये मोमन के लिए कैद खाना है, मोमन के लिए ये दुनिया ये कैद खाना है और काफिर के लिए तो ये जन्नत है, काफर के लिए ये जन्नत है। काफर इसी दुनिया को संवारता है, इसी दुनिया में रहते हुए अपने जाहर को संवारता है, अपने महल्लात को देखता है, दुनिया के मालो मताह को देखता है। उसकी तवज्जो दुनिया की तरफ क्यों, उसके लिए दुनिया ही सब कुछ है, दुनिया के बाद उसके मुकद्दर में कुछ भी नहीं है। आखरत की जहन्नम की आग उसका मुकद्दर है, वो हमेशा के लिए जहन्नम की आग में तड़पता रहेगा, सिसकता रहेगा। अल्लाह तबारक व तआला की जात उसको कभी भी जहन्नम से नहीं निकालेगा। और मोमन मोमन की मिसाल तो दुनिया में कैद खाने की है कि जैसे किसी इंसान को अल्लाह माफ फरमाए कैद हो जाए, वो हवालात के अंदर कैद हो जाए, फिर वो इंसान हवालात में रहते हुए ये बात नहीं सोचता कि वो हवालात में रहकर क्या करेगा। उसके मंसूबे हवालात के नहीं होते बल्कि उसकी सोच ये होती है कि मैं जब हवालात से बाहर निकलूंगा, जब मेरे ये कैद का वक्त ये अरसा खत्म होगा, फिर मैं जब बाहर निकलूंगा फिर मैं क्या करूंगा। उसकी सोच बाहर की है, हवालात की सोच उसके दिल के अंदर तो आती नहीं। उसके दिल के अंदर सोच है तो सिर्फ और सिर्फ रिहाई की सोच है कि रिहाई के बाद वो क्या करेगा। मुसलमान भाइयों, बंदा दुनिया में आया तो वो दुनिया में तो कैद है, दुनिया में अपनी मर्जी नहीं कर सकता। जैसे वो कैदी हवालात में अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकता। बाहर सैर करना चाहता है उसको इजाजत नहीं है, वो क्या चीज खाना चाहता है उसको इजाजत नहीं है। मुसलमान मोमन की मिसाल तो यही है। मुसलमान माल हराम तरीके से हासिल नहीं कर सकता, मुसलमान जो चाहे वो कर नहीं सकता, करेगा वो जो अल्लाह चाहेगा। जब अल्लाह की चाहत को दुनिया में मुकद्दम कर लेगा तो वो अल्लाह तबारक व तआला की जात आखिरत में उसकी चाहतों को मुकद्दम कर देगा। इंसान तो दुनिया में अल्लाह की सोच को मुकद्दम कर, अल्लाह तबारक व तआला की रजा को मुकद्दम कर ले, अल्लाह तबारक व तआला ये दुनिया भी तुम्हारे कदमों के अंदर ढेर फरमा देंगे। और ये अल्लाह तबारक व तआला के वादे हैं। जो इंसान अल्लाह से डर जाता है, अल्लाह तबारक व तआला का खौफ दिल के अंदर पैदा कर लेता है, अल्लाह की खातिर हराम चीज को छोड़ देता है, हलाल चीज को हासिल करता है, वो अल्लाह तबारक व तआला की जात उसके बदले में उसको दुनिया में बहुत ज्यादा नवासी है और आखिरत में भी अल्लाह तबारक व तआला की जात उसको बेहद हिसाब अजर व सवाब के साथ नवाजेगी। और ये अल्लाह तबारक व तआला के वादे हैं और अल्लाह तबारक व तआला के वादे सारे सच्चे हैं। वमन अस्तक मिन अल्लाह कीला, अल्लाह तबारक व तआला की बात से बढ़कर किसी और की बात सच्ची नहीं हो सकती। अल्लाह की बात ही सबसे अच्छी है, अल्लाह की बात ही सबसे सच्ची है। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है जो इंसान अल्लाह की रजा के लिए अल्लाह को राजी करने के लिए दुनिया में रहते हुए हराम चीजों को छोड़ देता है, हलाल चीज़ों का इंतखाब करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके बदले उसको दुनिया में बेहतर अजर व सवाब अता फरमाते हैं, दुनिया में एक बेहतरीन बदला अता फरमाते हैं और आखिरत में जो बदला देंगे वो तो इंसान के लिए बहुत ही बेहतर होगा।
दमिश्क की एक जामिया मस्जिद का वाकया है। शेख तिनतावी रहमतुल्लाह अलैह इस वाक्य को बयान फरमाते हैं और बयान करते हैं कि यह वाकया बड़ा ही सच्चा है और ये दमिश्क की जामिया मस्जिद तौबा के नाम से मशहूर है। इसका नाम जामिया मस्जिद तौबा इसलिए रखा गया कि यहाँ पे पहले फहाशी बेहयाई के काम होते थे। फहाशी बेहयाई का मरकज था। सातवीं हिजरी में इसको वक्त के खलीफा ने फहाशी बेहयाई के मरकज को खत्म करके वहां पे जामिया मस्जिद की बुनियाद रखी, जो जामिया मस्जिद तौबा के नाम से फिर आवाम के अंदर मशहूर हुई। उस मस्जिद के अंदर तालीम होती थी, शेख दर्श देते थे, वहाँ पे तालबे इलम का एक हलका था जो वहाँ पे तालीम हासिल करते थे। जामिया मस्जिद तौबा के एक कमरे के अंदर एक तालबे इलम वो भूख से नढाल था। दो दिन गुजर चुके और उसके पेट के अंदर कोई लुकमा नहीं गया था। बड़ा ही खुददार किस्म का इंसान था, किसी से कुछ मांगता नहीं था। जब तीसरा दिन शुरू हुआ, भूख के मारे तबीयत बहुत ही ज्यादा नढाल हुई। अब दिल के अंदर ये बात पैदा हो रही है कि अब तो शायद इस भूख की वजह से मेरी मौत वाकई हो जाएगी। फिर ये बात जहन में आती है कि जब इंसान इतना लाचार हो जाए, इतना मजबूर हो जाए, तो मजबूरी की बिना पे अल्लाह तबारक व तआला कुछ हराम कामों को बवक्ते जरूरत जान बचाने के लिए उतना उसके लिए उसको जायद करार देते हैं। दिल के अंदर ये ख्याल पैदा हुआ कि मुर्दार को खा लिया जाए या फिर चोरी के रास्ते का इंतखाब किया जाए। फकर व फाका ये बहुत ही बुरी चीज है, अल्लाह हमको महफूज फरमाए। अब फैसला किया कि मुर्दार की बजाय अगर किसी के घर से इतनी सी चोरी कर ली जाए कि पेट के अंदर दो लुकमे चले जाएं, जान बच जाए, इतना काफी है। कदीम मोहल्ला था, छतें आपस में मिली हुई, मस्जिद की छत पे चढ़े, वहां से मोहल्ले के अंदर मोहल्ले की छतों पे चलना शुरू किया। पहले घर में पहुंचे, वहां से कुछ खवातीन की आवाजें आ रही थी, उस घर को छोड़ दिया, आगे चले गए। आगे वाले घर में गए, वहां पर किसी की आवाज नहीं आ रही थी, लेकिन वहां से हंडिया की खुशबू आ रही थी, भूख और चमक उठी। वहां से वो बरामदे के रास्ते नीचे उतरा, अंदर किचन के अंदर गया, वहां पे देखा एक हंडिया चूल्हे के ऊपर पड़ी हुई, उसके ढक्कन को उठाया, बैंगन पके हुए, एक बैंगन को उठाया और मुंह के अंदर रखा, दांतों के साथ काटा। फौरी तौर पे ईमान जाग उठा, फौरी तौर पर दिल के अंदर यह ख्वाहिश पैदा हुई कि मैं कुरान और हदीस का तालिब इल्म लोगों के घरों से चोरी करके खाऊं, मुझे ये गवारा नहीं। उसी तरह उस बैंगन को वापस हंडिया में रखा और वापस मस्जिद में चला आया। अब शेख वहां पे दर्श दे रहे थे, दरस के अंदर बैठ गया, अपनी तालीम हासिल करने के अंदर मशगूल हो गया। उसको नहीं मालूम कि शेख क्या फरमा रहे हैं, सबक का इलम नहीं, भूख के मारे तो बुरा हाल है। दरस खत्म हुआ, तालिब इल्म अपने अपने कमरों में चले गए, घरों के अंदर चले गए। अब ये वहीं हल्के में एक कोने में बैठा हुआ कि अचानक इतने में एक औरत उस दरस के अंदर दाखिल हुई, शेख के साथ कोई बातें की। अब उस तालिब इल्म को नहीं पता कि क्या बात हो रही है। जब शेख के साथ वो बातें उस औरत ने खत्म की, बापर्द औरत थी, शेख ने दाएं बाएं नजर दौड़ाई तो कोने में इस तालिब इल्म को पाया, उसको अपने पास बुलाया और कहने लगे, क्या तुम शादीशुदा हो? वो तालिब इल्म कहने लगा कि नहीं, मैं शादीशुदा नहीं हूं। कहा, क्या तुम शादी करना चाहते हो? वो तालिब इल्म कहने लगा, मेरे पास तो खाने के लिए एक लुकमा भी नहीं है, मैं शादी क्या करूंगा? शेख ने फिर पूछा, क्या तुम शादी करना चाहते हो? ये खामोश। फिर शेख ने पूछा कि क्या तुम शादी करने की ख्वाहिश रखते हो? कहा, शादी की ख्वाहिश तो रखता हूँ, लेकिन मेरे पास हक महर के लिए भी कुछ नहीं। शेख फरमाने लगे, ये औरत जो अब ये तुम्हारे सामने खड़ी है, इस औरत का खावंद वफात पा चुका है, इसका एक ज़ाइफ चचा है और ये औरत चाहती है कि उसकी तन्हाई भी पाक रहे और वह बुरे लोगों की निगाहों से भी पाक रहे, ये शादी करना चाहती है। अगर तुम शादी की इजाजत दो तो तुम्हारा इसके साथ निकाह पढ़ा। इस औरत के पास वरासत में अब पहले खामद की तरफ से घर भी आया और कुछ माल भी है। अगर तुम हामी भरते हो तो हक महर तुम्हारा अपनी तरफ से मैं अदा कर देता हूँ, इस औरत के साथ निकाह कर लो।
शेख ने कहा कि उस तालिबे इल्म ने कहा कि मुझे कबूल है। शेख ने उसके चचा को बुलाया, चूंकि आप जानते हैं कि निकाह ये वली के बगैर नहीं होता। उस औरत के चचा को बुलाया और वहां पे बैठाया, दो गवाह और बुलाए, उस औरत का उस मर्द के साथ उस तालिबे इल्म के साथ निकाह किया और औरत से कहा कि अपने खावंद का हाथ थाम लो, इसको अपने घर के अंदर ले जाओ। अब वो औरत, मजे की बात ये है कि वो औरत अपने खावंद का हाथ पकड़े उसको घर में ले गई। घर में जाकर जब निकाब उतारा वो औरत बहुत ही ज्यादा हसीनो जमील, और फिर उस मर्द ने उस तालिबे इल्म ने जब वो घर को देखा तो बड़ा ही हैरान भी हुआ और परेशान भी हुआ कि ये तो वही घर है जिस घर में चोरी की नीयत से मैं नीचे उतरा था। अब उसके दिल के अंदर बड़ी ही पशेमानी भी है, तौबा तो वो पहले ही कर चुका था जब घर से निकला था। अब वो औरत कहती है कि तुम्हारे लिए खाने के लिए कुछ लाऊं, कहता क्यों नहीं जरूर लाओ। जब वो औरत किचन में जाती है, हंडिया के ढक्कन को उठाती है तो वो देखा कि वहां पर एक बैंगन और उसको किसी ने दांतों के साथ काटा हुआ। कहने लगी, हाय कितनी अजीब बात है कि मेरी गैर मौजूदगी में इस घर में कोई आया, उसने बैंगन को अपने मुंह में डाला और फिर उसको छोड़ के वापस चला गया। जब उस औरत ने ये बात अपने खावन से कही तो खामद रोना शुरू हो गया। खावन ने उस बीवी ने पूछा कि क्या माजरा बना, क्यों रो रहे हो? कहने लगा कि वो मैं ही था, चोरी करने के नीयत से आया था। जब इस हंडिया से बैंगन को उठा के मुंह में डाला, दिल के अंदर ये ख्याल पैदा हुआ कि दुनिया में तो कोई नहीं देख रहा लेकिन वो अल्लाह तो देख रहा, मेरे लिए लायक नहीं है कि मैं इस चीज को नजायज तरीके से खाऊं। मैंने वहीं पे तौबा करके वापस मस्जिद में चला आया था। वो औरत कहने लगी कि आज तुझको तेरे उस हराम को छोड़ने की वजह से अल्लाह ने वही चीज तुमको हलाल तरीके से भी अता कर दी, और सिर्फ वो चीज नहीं वो घर भी और घर के माल का भी अल्लाह ने तुझको उसके बदले में अता कर दिया। من ترك لله شيئا عوضه الله خيرا منه انك لن تدع شيئا। तो कोई भी चीज अल्लाह की रजा के लिए छोड़ देता है, तुम्हारा मकसद सिर्फ अल्लाह को राजी करना है, अल्लाह उसके बदले में तुम्हें बहुत ही बेहतर अता फरमाते हैं। ऐ लोगों, अपनी नियतों को दुरुस्त कर ले, दिलों की कैफियत को दुरुस्त कर ले। अल्लाह ने तेरे मुकद्दर में जो लिख दिया है वो तुझे मिलकर रहेगा, और जो अल्लाह ने लिखा है अगर तू हलाल तरीके से उसको हासिल करेगा अल्लाह तबारक व तआला इसके बदले वो तुमको दुनिया में सुरखरू फरमाएंगे। दुनिया में जो माल मिलेगा उसमें तुम्हारी किनात होगी, और जब अल्लाह के दरबार में जाओगे अल्लाह तुम्हें अपनी जन्नतों का वारिस बना देगा। अल्लाह समझने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।